फोन्स इंट्रोड्यूस्ड इन इंडिया 1991 जून और जुलाई जुलाई 19 एक बार ये क्वेश्चन आ सकता है जुलाई एग्जैक्ट डेट जुलाई 1991 हु वाज द प्राइम मिनिस्टर एट दैट टाइम व्हेन दी फोन्स वर इंट्रोड्यूस्ड पीवी नरसिम्हा राव हु वाज द फाइनेंस मिनिस्टर एट दैट टाइम वेरी नाइस नेक्स्ट क्वेश्चन इज assertion and reasoning type question hai. Assertion is, listen carefully, rapid improvement in technology has been one major factor that has stimulated the globalization process. I repeat, assertion sentence is, rapid improvement in technology has been one major factor that has stimulated means encouraged, motivated, encouraged the globalization process. Reasoning dear where? Developing countries are likely to become at par with developed countries in terms of technological development due to globalization. I'm repeating, reason is being repeated. Developing countries are likely to become at par matlab at equal level, same level, with developed countries in terms of technological development due to globalization. Like it, kaun sa answer aa sakta hai iska? फर्स्ट पॉइंट में दे हैव सेड कि ड्यू टू ग्लोबलाइजेशन टेक्नोलॉजिकली जो कंट्रीज है वो इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं. सेकंड में बताया कि ड्यू टू दिस ग्लोबलाइजेशन ये डेवलपिंग कंट्रीज कैन बिकम इक्वल टू डेवलप्ड कंट्रीज. ए इज करेक्ट, आर इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन. ए की लाइन बिल्कुल ठीक है, परफेक्टली और है. बी की लाइन ठीक इस तरह से नहीं है, जैसे अभी भी तो ग्लोबलाइजेशन इज टेकिंग प्लेस. So has India become equal to America technologically? Has India become equal to Japan technologically? No. So globalization का जो एक gap है वो अभी भी exist कर रहा है. पहले वो gap cover up हो, equal level के ऊपर आए तो फिर बात कर सकते हैं. But अभी only if we say कि due to globalization most type of countries become equal to each other, that is wrong. Same नहीं हो सकते, ठीक है. So R is wrong, R is not the correct explanation of A. A is correct, वो अपने आप में ठीक है. नेक्स्ट इज इन विच ईयर चाइना इंट्रोड्यूस्ड इट्स फर्स्ट फाइव ईयर प्लान. 1953 चाइना इंट्रोड्यूस्ड इट्स प्लान इन 1953. इंडिया 51, पाकिस्तान 56. व्हेन डिड चाइना इंट्रोड्यूस इट्स रिफॉर्म्स? 1978 एंड इंडिया 1991. वेरी राइट. When did China introduce its one child policy? 1979. Now next है ये comprehension type question है. So please listen to the lines carefully. आगे दिया हुआ है, read the following hypothetical case study and carefully answer the question so and so on the basis of this. So heading of the paragraph is Farm Bills 2020. The newly passed farm bills will give farmers the freedom to trade across states and empower them to turn into traders of their own produce and be in control of the process. Line is clear? The new farms bill ke liye traders will have independence, they will have freedom to trade across. Jahan chahe they can sell, they can buy whatever they want. Jahan bhi chahe freedom unko milegi. And empower them to turn into traders of their own produce. खुद ही अपने सामान को जहां भी चाहे दे कैन सेल, अपने सामान की ट्रेडिंग कर सकते हैं. एंड बी इन कंट्रोल ऑफ द प्रोसेस, अपने सारे ये ट्रेडिंग के काम को दे कैन हैव फुल कंट्रोल ओवर देयर डिसीजन. मींस देयर डिसीजंस विल नॉट गेट अफेक्टेड बाय एनीवन एल्स, कोई उनको दखल नहीं देगा उनके काम में. द इंटेंट बिहाइंड दीज थ्री बिल्स इज दैट द न्यू रेगुलेशन विल क्रिएट एन इकोसिस्टम वेयर फार्मर्स एंड ट्रेडर्स विल इंजॉय द फ्रीडम ऑफ choice of sale and purchase of agri produce and promote barrier free inter and intra state trade and commerce outside the physical premises of markets notified under state agricultural produce marketing legislations. puri line ka matlab hai ki inter state ya intra state within punjab for example ya with other states punjab ke bahar kisi bhi state mein जहाँ चाहे सेल करना चाहे कर सकते हैं, कुछ वहां से खरीद के लाना चाहे ला सकते हैं. दे नीड नॉट टू हैव अंडर द कंट्रोल ऑफ द पंजाब स्टेट एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस कमेटी जो है उसके अंडर कोई इतना नहीं है कि उनको रहना पड़ेगा, अपना काम कर सकते हैं. तो क्वेश्चन यहाँ पे पूछा हुआ है
रही है द लैकुना विद द एग्जिस्टिंग सिस्टम. लैकुना मतलब ड्रॉबैक जो वीकनेसेस हैं या लिमिटेशंस हैं. लैकुना विद द एग्जिस्टिंग सिस्टम इज दैट फार्मर्स हैव बीन फेसिंग सेवरल प्रॉब्लम्स इन दिस सिस्टम. दीज प्रॉब्लम्स इंक्लूडेड ओवर प्रोडक्शन, लो क्रॉप प्राइसेस, हाई ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, हाई इंटरेस्ट रेट एंड ग्रोइंग डेट. ये जो सिस्टम अभी तक चल रहा था बिफोर दीज फार्म बिल्स, तो हाई ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट पड़ती है उनको, इंटरेस्ट रेट ज्यादा देने पड़ते हैं, ग्रोइंग डेट की उनकी प्रॉब्लम है, डेट एवर इंक्रीजिंग रहता है उनका हमेशा ही, एंड लो क्रॉप प्राइस, क्रॉप का फसल का कम प्राइस उनको मिलता है. ये सारी वेरियस प्रॉब्लम्स है. सो फार्मर्स वर्क टू नीड टू एलिवेट दीज प्रॉब्लम्स. द अदर मेजर इश्यू विद द एग्जिस्टिंग एमएसपी बेस्ड प्रोक्योरमेंट सिस्टम इज द वर्किंग डिपेंडेंस ऑन मिडलमैन, कमीशन एजेंट्स एंड रेड टेपिज्म ऑफ एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केटिंग कमेटी ऑफिशियल्स. मतलब ये कि एमएसपी तो है बट जब वो जाते हैं बेचने के लिए तो ऑन वन और द अदर प्रिटेक्स्ट देयर क्रॉप इज नॉट परचेज्ड डायरेक्टली, कुछ ना कुछ उसमें कमी निकाल देते हैं, इसमें इतनी ह्यूमिडिटी है, इसमें ये प्रॉब्लम है, इसमें ये प्रॉब्लम है, क्रॉप ठीक नहीं क्वालिटी क्वालिटेटिव हिसाब से देखें तो फिर उनके लिए कंपल्शन बन जाता है. बीच में मिडल मैन आ जाते हैं, बीच में आ जाते हैं कमीशन एजेंट्स कि मुझे कमीशन दे दो मैं तुम्हारी फसल बिकवा दूंगा, मुझे पैसे दे दो मैं तुम्हारा काम करवा देता हूँ. मतलब फार्मर डायरेक्टली जो मंडी है मार्केट है डायरेक्टली उसकी पहुंच उसका एक्सेस नहीं हो पाता है, उसकी सीधी खरीद नहीं हो पाती उसकी क्रॉप की, ये प्रॉब्लम्स हैं. उसके बाद में पूछा गया सो एन एवरेज फार्मर फाइंड्स इट डिफिकल्ट टू गेट एक्सेस टू दीज मंडीज एंड डिपेंडेंस ऑन मार्केट टू सेल द फार्म प्रोड्यूस. मोर देन 90% फार्मर्स हैव बीन आउट ऑफ द एम्बिट ऑफ द एम्बिट मतलब घेरे में से एनवायरमेंट में से 90% ऑफ द फार्मर्स हैव बीन आउट ऑफ द एम्बिट ऑफ एमएसपी बेस्ड प्रोक्योरमेंट सिस्टम. इवन एमएसपी हैज स्टेड ए हाईली इमोटिव सब्जेक्ट फॉर फार्मर बेस्ड पॉलिटिक्स. करंट एस्टिमेट्स सुजेस्ट दैट ओनली 6% ऑफ द फार्मर्स हैव एक्सेस टू द एमएसपी बेस्ड प्रोक्योरमेंट सिस्टम. एमएसपी बेस्ड प्रोक्योरमेंट सिस्टम इज दैट इट इज हाईली इट नीड्स टू बी हाईली बैलेंस्ड. एक ये केस स्टडी दिया हुआ है. आगे जो क्वेश्चंस हैं, मिनिमम स्पोर्ट प्राइस इज फिक्स्ड फॉर द बेनिफिट ऑफ, ऑप्शंस आर गवर्नमेंट, कंज्यूमर्स, ट्रेडर्स, फार्मर्स के लिए है ये कॉन्सेप्ट. व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ एमएसपी? विच ऑफ द फॉलोइंग इज ए नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्स ऑफ क्रेडिट इन रूरल एरियाज? नॉन इंस्टीट्यूशनल रिलेटिव्स, मनी लेंडर्स, ट्रेडर्स को एंड कमीशन एजेंट्स, ऑल ऑफ दीज. फार्म बिल्स हेल्प टू फार्म बिल हेल्प्स इन रिलीविंग द फार्मर्स फ्रॉम द बर्डन ऑफ, ऑप्शंस है इंटरमीडियरीज और गवर्नमेंट. इंटरमीडियरीज ठीक है, किसके बीच में इंटरमीडियरीज? गवर्नमेंट बिटवीन गवर्नमेंट एंड फार्मर्स. नेक्स्ट है फार्म बिल 2020 वुड रिजल्ट इन इंक्रीज और डिक्रीज इन प्रोडक्शन इन एग्रीकल्चर. दो ऑप्शन ये हुए इंक्रीज और डिक्रीज. इंक्रीज आई बीट द लाइन. फार्म बिल 2020 वुड रिजल्ट इन डैश इन प्रोडक्शन इन एग्रीकल्चर, इंक्रीज इन एग्रीकल्चर, इंक्रीज इन प्रोडक्शन इन एग्रीकल्चर. आई होप इट इज क्लियर. ऐसे क्वेश्चन में समटाइम्स क्या होता है अपना व्यू पॉइंट भी बीच में आ जाता है. अपना व्यू पॉइंट इज टू बी इग्नोर्ड. आंसर क्वेश्चन आर टू बी आंसर ऑन द बेसिस ऑफ द लाइन्स गिवन. हो सकता है वो लाइन हमारे व्यू पॉइंट से मैच करती हो या ना करती हो, तो आपने अपना नहीं देना कि मैं ये सोचता हूँ. दिस इज नॉट द क्वेश्चन. जो उन्होंने दिया है उसके बेसिस के ऊपर, जस्ट लाइक इन इंग्लिश आप कॉम्प्रिहेंशन जो दिया है उसके बेसिस के ऊपर दिया आपके आंसर. ठीक है, एक आंसर वो बताइए तो लगते हैं यू शुड नो. जब टाइम लगे तो यू शुड गो थ्रू दीज बिल्स. इसके खासकर जो पॉइंट्स हैं, नाउ द फार्मर्स हैव बीन गिवन द चॉइस. जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको मान लो अपने घर से बांबू स्कूल, तो आप आते हैं स्कूटर पे आते हैं आप मान लीजिए. एक ही ऑप्शन है कि स्कूटर पे ही आना है आपको. अच्छा नाउ अब आपको ऑप्शन दे दिया जाए बेटे विल यू लिसन कैरफुली. अगर आपको लगता है कि सब कुछ आता है तो प्लीज रोड कम. नाउ इफ यू आर गिवन एडिशनल ऑप्शन, इफ यू वॉन्ट टू कम बाय स्कूटर वेल एंड फाइन, इफ यू वॉन्ट टू कम बाय बस तो भी वेरी नाइस, इफ यू वॉन्ट टू कम बाय फुट तो भी ठीक है, ऑटो जाना चाहे तो भी ठीक है, साइकिल जाना चाहे तो भी ठीक है, प्लेन से आना चाहे तो भी ठीक है.
मतलब सो मेनी ऑप्शन आर गिवन. नाउ दिस सिचुएशन इज बेटर और द सिचुएशन हैविंग ओनली वन ऑप्शन. एक ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन है कि सिर्फ स्कूटर से ही आना है और नहीं आ सकते आप. दूसरा है कि आपके पास सो मेनी चॉइसेस आते हैं, यू मे मेक यूज ऑफ एनी ऑफ योर चॉइस. जो आप स्कूटर से चॉइस करोगे सेम थिंग इज देयर इन केस ऑफ फार्म बिल विच मेजोरिटी ऑफ अवर पीपल आर नॉट अंडरस्टैंडिंग. अर्लियर इट वॉज देयर कि फार्मर्स कैन सेल देयर प्रोड्यूस थ्रू दिस एपीएमसी जो मार्केट में है, ग्रेन मार्केट में सिर्फ सरकार को ही बेच सकते हैं. नाउ दे हैव गिवन द ऑप्शन कि इफ दे वॉन्ट टू सेल टू प्राइवेट ट्रेडर्स, प्राइवेट सेलर्स को देना चाहते हैं, बायर्स को दे सकते हैं. जहां तुमको ज्यादा अपनी क्रॉप का प्राइस मिलता है दे कैन सेल. जरूरी नहीं कि गवर्नमेंट वाली मंडी में ही आके सेल करना है. तो इसमें डू यू थिंक एनीथिंग इज रॉन्ग कि फार्मर को कहा जा रहा है आपको जहां ज्यादा प्राइस मिलता है आप बेचो. गवर्नमेंट की मार्केट में मिल रहा है तो ठीक है, बाहर कहीं से ज्यादा पैसे मिल रहे तो ठीक है, दूसरी स्टेट से मिल रहे तो ठीक है, जहां आपका दिल करता है बेचो. गवर्नमेंट की मार्केट में ही बेचना है, मंडी वर्डी बोला जाता है तो भी ठीक है, आपकी चॉइस है, आपको रोका नहीं जाएगा. नाउ दिस थिंग इज बीइंग नॉट अंडरस्टूड बाय मेजोरिटी ऑफ अवर पीपल और कही जा रही है कि ये फार्मर्स रॉन्ग है. देयर इज नथिंग रॉन्ग इन दिस. एनी हाउ आई जस्ट टेल दिस कि आपको पता हो, अदरवाइज कोई आएगा नहीं आपको. अच्छा, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज दोज पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स विच आर मेकिंग प्रॉफिट्स शुड बी प्राइवेटाइज. पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग विच आर हैविंग प्रॉफिट्स, मेकिंग प्रॉफिट्स, दे शुड बी प्राइवेटाइज. डू यू अग्री विद दिस व्यू? गिव एनी थ्री आर्ग्यूमेंट्स इन फेवर ऑफ योर आंसर. पहले तो बताइए डू यू अग्री विद दिस और नो. मतलब जो पब्लिक सेक्टर में प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं दे शुड रिमेन इन पब्लिक सेक्टर, नो नीड टू प्राइवेटाइज देम. ये अगर आपका व्यू है तो देन नाउ गिव पॉइंट्स इन सपोर्ट ऑफ योर दिस व्यू पॉइंट. If you think like this, why do you think? क्यों उनको पब्लिक सेक्टर में ही they should remain? आपको ऐसे ट्विस्ट करके क्वेश्चन आएगा, आप योर व्यू पॉइंट विल बी रिक्वायर्ड. आप सबका अपना अपना पॉइंट हो सकता है. हाँ जी, if the public sector the undertakings are making profit then they should not come to private sector because it will provide more opportunities to other people so that they can invest in the private sector. Okay, indirectly theek hai. Chalo aur koi anji paare se bhi aur koi nahi. Chalo, iska matlab hai ki which are making profit they should remain in the public sector under the control of the government sector. Reason hai ki government sector is an organized sector. Firstly, to all those people who are involved, who are employed, they are enjoying the benefits of organized sector working. So let them have those benefits. Unko kyun bahar nikale? Second thing is ki most of the time jo private sector people are, they may not want to invest in backward areas of the country. And many public sector enterprises they are established in backward areas for their regional development, they are established there. So private sector people may not want to go to remote area, backward area. Similarly, private sector people they may not be interested in some social welfare, social justice, equitable distribution job through public sector hota hai wo nahi, they are not, they may not be interested, they may not be interested. Fir hum aur public sector ki पब्लिक सेक्टर पीएससी या पीएसयू शुड बी प्राइवेटाइज ओनली वेन दे आर रनिंग फ्रॉम लॉसेज फॉर ए लॉन्ग टाइम. इफ दे आर दे हैव बीन डिक्लेयर्ड सिक यूनिट्स फॉर ए लॉन्ग टाइम, कमाई नहीं रहे हैं, कुछ कर ही नहीं रहे हैं, ओनली देन द केस शुड बी कि हम उनको सेव करके डिस इन्वेस्ट करें या उनको सेव करते और उनको प्राइवेटाइज कर दिया जाए. तो अगर ऑलरेडी प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं तो देर इज नो यूटिलिटी, बट इफ दे कम अंडर लॉसेज देन दे शुड बी सोल्ड. To promote their accountability, to promote their sense of responsibility, to encourage them to have profit. If already profit serving state hai, so why not those profits go to government? Because wo money that will be used by government for other reasons, for other purposes. Okay, ye answer hai. Like I read the points which are written there, same hai. There are several basic and strategic industries in public sector because private sector does not have sufficient resources and will to. And will desire will to operate in those areas such as railways, power generation, etc. क्योंकि ये बड़े long gestation वाले period के होते हैं, huge investment is required,
तो सारे प्राइवेट सेक्टर के लोग दे मे नॉट बी हैविंग दैट मच इन्वेस्टमेंट और विलिंगनेस टू स्टार्ट वर्क इन दिस टाइप ऑफ एक्टिविटी.